मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने एक समस्या का समाधान लेके आई हूँ। जो आजकल आप देख रहे हो ड्राई कॉफ की समस्या, अभी सर्दी का सीजन आया है तो ड्राई कॉफ बहुत ज्यादा हो रहा है बच्चों को। उससे निजात दिलाने के लिए एक बहुत अच्छी रेमेडी है, प्लीज गौर से सुनिएगा। उसके लिए हमें क्या करना है, जैसे मैंने यहाँ कटोरी में रखा हुआ है, 4 दाने किशमिश के लेने हैं और 2 बूंद मतलब बिल्कुल थोड़ा सा देसी घी और 2 से 3 चम्मच दूध। ये सब लेके हमने गैस ऑन करना है। गैस में पहले घी रखना है, घी के बाद ये किशमिश डालना है और किशमिश को हल्का सा सॉटे करते ही वो दूध डाल देना है। दूध जब जैसे ही बॉयल होने को हो, हम गैस बंद कर देंगे और हल्का सा गुनगुना बच्चे के मुंह में डाल देना है। ये ऑलमोस्ट 1 से 1.5 चम्मच बनेगा। बच्चों को खिला देंगे, उससे रात में खिलाएंगे और उसके बाद पानी नहीं देंगे बिल्कुल भी बच्चों को, और वो सो जाएगा। उससे आपकी ड्राई खांसी की समस्या बिल्कुल फर्क पड़ जाएगा। ये लगातार 3 से 4 दिन करें। किशमिश अपने आप में बहुत गर्म रहती है और वो हमारे कॉफ को ठीक करने में बहुत ज्यादा फायदा देती है। होप आपको ये वीडियो पसंद आया और आप जरूर इस रेमेडी को सबके साथ शेयर करें और ये वीडियो भी शेयर करें और सब्सक्राइब करें। ऐसे ही और वीडियोस में लाती रहूंगी। ये मेरा पहला वीडियो है, तो अगर आपको पसंद आया तो जरूर शेयर करें। थैंक यू।